दोस्तों, ये लड़की जानबूझकर दिए में गाड़ी चढ़ा देती है क्योंकि इस जगह पे वो अपनी कार पार्क करती थी। तभी वहाँ पर दिए का दुकानदार आ जाता है और बोलता है, मैडम जी ये क्या किया आपने, मेरे सारे दिए तोड़ दिए। तो लड़की गाड़ी से बाहर आकर इस गरीब से लड़ने लग जाती है और बोलती है, तुझे कौन बोला था यहाँ पे अपनी दुकान लगाने को। तो दुकानदार बताता है, मैंने एक साहब से परमिशन ली हुई थी। तो लड़की बोलती है, यहाँ की मालकिन मैं हूँ, मुझसे परमिशन लेना चाहिए था। फिर जाने लगती है। गरीब दुकानदार बोलता है, मैडम जी इसके पैसे तो दे दीजिए। तो लड़की बोलती है, मैं क्यों दूं पैसे, भाड़ में जाऊं। आगे क्या हुआ वो देखने से पहले ये एक लाइक और फॉलो जरूर से कर देना। लास्ट में साहेब आकर इस लड़की को बहुत सुनाते हैं और उससे गरीब के नुकसान का पैसा भी दिलवाते हैं।